स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग मैम। रिगार्डिंग दिस ब्लड सप्लाई टू ब्रेन, इज इट क्लियर? हैव यू स्टडीड दैट यस्टरडे? ब्लड सप्लाई टू ब्रेन इज क्लियर टू यू? पढ़ा उसको? यस मैम। विकास आपने एक बार रीड किया उसको जयंत? आई कुडंट मैम। व्हाई? आई वाज हैविंग इंटरनेट कनेक्शन प्रॉब्लम्स मैम। बेटा तो बुक, अच्छा वैसे आपके पास सॉफ्ट इसकी हार्ड कॉपी नहीं है बुक की? No ma'am, all soft copy. कल क्लास करी थी? I actually missed that too ma'am. I got the notes later. Okay. I think today also less number of students are less, at least approximately 49 students. Same here also because of the electricity problem. My laptop is having very low battery. Even though I will try to take one topic within half an hour. ठीक है, to complete it in within half an hour. क्योंकि कभी भी battery जा सकती है. Okay? तो just start with as we studied about the blood supply to the head and neck. ठीक है, तो उसमें अपन ने अभी क्या क्या पढ़ लिया है? ब्लड सप्लाई टू द हेड रीजन, दिस क्रेनियल एओर्टा. एक्चुअली द नेम ऑफ द क्रेनियल एओर्टा हियर इज द ब्रेकियोसेफेलिक टंग. ठीक है, दैट कंटेन्स टू आर्टरीज. ठीक है, टू कंपोनेंट्स आर देयर एंड दोज कंपोनेंट आर, वन इज ब्रेकियोसेफेलिक एक्सिलरी आर्टरी और सबक्लेवियन आर्टरी. And another is the common carotid artery, and that common carotid artery supplies to the during its course it supplies to the head region, sorry neck region, and it reaches up to the this angle of the jaw and divides into three branches. That point is known as carotid trifurcation. Okay, everything about these I think clear to you. ठीक है, तो similarly as we study the blood supply to the head and neck region. तो इन द सेम मैनर द ब्लड कम्स फ्रॉम द हेड एंड नेक रीजन टुवर्ड्स द हार्ट. ठीक है, कैन यू नेम देम, नेम द वेसल विच कलेक्ट्स द ब्लड एस्पेक्ट और एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ द बॉडी? व्हाट इज द नेम वी गिव दैट ब्लड वेसल? क्रेनियल एओर्टा. ठीक है, सप्लाई करेगी तो लेके कौन आएगी? अल्टीमेटली दैट ओपन्स इन द राइट एट्रियम फ्रॉम द एंटीरियर साइड ऑफ द दिस बॉडी. That brings the blood. Name that cranial vena cava. Cranial vena cava. Good. Okay. So we should know how the formation of this cranial vena cava takes place, and from where this blood, this it collects the blood. Okay. So before similarly as we studied the distribution of the blood in the head and neck region, so in the same manner we have to learn or we have to study about the फ्रॉम द हेड एंड नेक रीजन. ठीक है, हमने वहां तक पढ़ लिया, चला तो गया ब्लड, आपने पूरा देख लिया है. ठीक है, ओके, जस्ट वेट. बताए this is the picture showing the distribution of the different blood vessels as we studied in the previous classes. ठीक है, like lacrimal artery, then this is the palpebral artery, ये जा रही है cornule, ये सब पढ़ लिया अपन ने. ठीक है, these are the different branches of the external carotid as well as the occipital. ठीक है, इसके बाद क्या होगा? In the same manner जैसे blood distribution हो रहा है, तो in the same manner blood from the head region and neck region that goes into the this right side of the heart or right atrium of the heart. ठीक है, फॉर दैट वी हैव टू स्टडी अबाउट द वेन्स. ऑल द वेन्स दे दिस
दे कलेक्ट द ब्लड फ्रॉम द हेड रीजन एंड कोर्सेस थ्रू द नेक एंड एंटर्स इनसाइड द हार्ट थ्रू द एट द ओपनिंग दैट इज प्रेजेंट द राइट एट्रियम. तो जस्ट वेट. The slide is visible to you? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Okay. Just read it. Actually, this figure shows the collection of the blood or retaining of the blood from the head and neck region. This is actually schematic diagram which I want to show here. Is it visible? Diagram is visible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. तो हमने अभी तक पढ़ लिया था the blood supply. Full screen. एक मिनट बेटा. Okay, here you can see this picture showing the collection of the blood from the dorsal aspect of the head region as well as the this maxilla region. Wait. ओके तो हमने पढ़ा था पहले कि रिगार्डिंग दिस आर्टेरियल सप्लाई टू द हेड एंड नेक रीजन. ठीक है, हियर इन द नेक रीजन एज वी हैव सीन देयर इज प्रेजेंस ऑफ द कैरोटिड आर्टरी दैट इज प्रेजेंट इन द कैरोटिड शीथ अलोंग विद द वेगो सिंपैथेटिक ट्रंक एंड इंटरजुगुलर वेन. ठीक है, हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द रिटर्निंग ऑफ द ब्लड वाया द वेन्स. ठीक है, एंड अल्टीमेटली देयर इज फॉर्मेशन ऑफ द क्रैनियल वेना केवा एंड दैट ओपन्स इन द दिस राइट एट्रियम. ठीक है, तो कलेक्शन अब उल्टा चलेंगे अपन. ठीक है, तो हाउ द फॉर्मेशन ऑफ दिस जुगुलर वेन टेक्स प्लेस. एक्चुअली इन द नेक रीजन टू जुगुलर वेन्स आर प्रेजेंट, वन इज एक्सटर्नल जुगुलर वेन एंड अदर इज इंटरनल जुगुलर वेन. बोथ द वेन्स दे कैरी द ब्लड फ्रॉम द हेड रीजन. ठीक है, एंड ड्यूरिंग देयर कोर्स इन द नेक रीजन दे कलेक्ट द ब्लड फ्रॉम द नेक रीजन ऑल्सो. तो हम लोग आर्टरी में पढ़ते थे डिफरेंट ब्रांचेस ऑफ द आर्टरी. ठीक है, तो मेन ट्रंक होता था, उसके बाद एक ब्रांचिंग हो गई, दो ब्रांचिंग हो गई. ठीक है, तो दीज आर दी नोन एज कोलेट्रल ब्रांचेस. बट हियर बिकॉज वेन जो है स्मॉलर वेन्स थे यूनाइट. पहले देखो आपको पता होगा आर्टरी, आर्टरी से क्या होगा फॉर्मेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल आयोटा, आयोटा से आर्टरी, आर्टरी से आर्टेरियोल. ठीक है, देन फॉर्मेशन ऑफ द कैपिलरी एट द टिश्यू लेवल. देन देयर इज फॉर्मेशन ऑफ द मतलब ब्लड को रिटर्न होना है. ठीक है, टू दैट ब्रिंग्स द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एट टिश्यू लेवल. ठीक है, तो कैपिलरी के बाद देयर इज फॉर्मेशन ऑफ द वेन्यूल. देन आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ द वेन्यूल देयर इज स्मॉल वेन एंड देन अल्टीमेटली जॉइनिंग ऑफ द स्मॉल वेन टू फॉर्म द लार्जर वेन. ठीक है, तो ज्वाइन करती चली जाएगी. तो यहाँ पर ब्रांचेस नहीं बोलेंगे, जैसे आर्टरी में बोलते थे ये आर्टरी जो है दैट गिव्स सो एंड सो ब्रांचेस. जैसे मैक्सिलरी की थी, मैंडिबुलो एल्वुलर इज द ब्रांच ऑफ द मैक्सिलरी. बट हियर बिकॉज वेन में डिवीजन नहीं हो रहा है, वेन में क्या हो रहा है स्मॉलर वेन्स दे यूनाइट टू फॉर्म द लार्जर वन. देन लार्जर वन यूनाइट टू फॉर्म मोर लार्जर वन. ठीक है, इस तरीके से छोटी छोटी जो वेन्स है दे यूनाइट टू फॉर्म द लार्जर वेन. तो क्योंकि ब्लड रिटर्न हो रहा है, तो यहाँ इंस्टेड ऑफ कॉलिंग ब्रांचेस वी कॉल एज द ट्रिब्यूटरीज. ठीक है, तो ट्रिब्यूटरीज ऑफ द वेन, तो मतलब कि जो छोटी छोटी वेन्स जो है वो मिल्क ज्वाइन हो रही है दैट फॉर्म द लार्जर वेन. तो फॉर एक्सटर्नल जुगुलर वेन वी कॉल द ट्रिब्यूटरीज आर टू. वन इज द सुपरफिशियल टेम्पोरल. ठीक है, दैट ब्रिंग्स द ब्लड from the upper side of the head region and another vein that is the external maxillary. These two veins
आर द ट्रिब्यूटरीज फॉर द एक्सटर्नल जुगलर वेन. दिस वन ब्लू कलर की जो नीचे जा रही है, दिस वन इज द लेफ्ट एक्सटर्नल जुगलर वेन, और यहाँ पे आप देखोगे तो दैट इज द राइट, हल्का बना हुआ है, बहुत लाइट कलर है. ठीक है, तो दिस इज द लेफ्ट जुगलर वेन. ठीक है, तो हाउ द फॉर्मेशन ऑफ दिस जुगलर वेन टेक्स प्लेस. ठीक है, जैसे हम आर्टरी में ब्रांचेस कहते थे, तो बट अपोजिट डायरेक्शन में. ठीक है, तो फॉर्मेशन ऑफ एक्सटर्नल जुगलर वेन टेक्स प्लेस हियर एट द लेवल ऑफ पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड. दिस इज पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड व्हिच इज प्रेजेंट जस्ट बीनीथ द और जस्ट सॉरी बिलो द दिस ईयर पिन्ना. ठीक है, यहाँ पे कौन सी ग्लैंड होती है? पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड. तो ट्रिब्यूटरीज फॉर एक्सटर्नल जुगलर वेन आर टू. वन इज सुपरफिशियल टेम्पोरल वेन, अनदर इज एक्सटर्नल मैक्सिलरी वेन. दीज टू वेन, एक ये वाली और एक ये वाली, ठीक है, दे यूनाइट. आर्टरी में ब्रांचिंग कह रहे थे, यहाँ उल्टा कहेंगे. दीज टू वेन्स दैट ब्रिंग द ब्लड फ्रॉम द डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ द ब्रेन, डॉर्सल से भी, साइड से भी, लोअर साइड से भी लेके. ठीक है, एंड दीज वेन दे यूनाइट टू फॉर्म अ लार्जर वेन एट द लेवल ऑफ पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड, इवन पार्शियली एम्बेडेड इन द पैरेन्काइमा ऑफ द पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड. अगर आप यहाँ पे आके डिसेक्शन करोगे तो आपको जुगलर वेन उसमें थोड़ी सी धसी हुई दिखाई देगी, एम्बेडेड रहेगी. ठीक है, व्हेन इट गेट्स फॉर्म इट गेट्स पार्शियली एम्बेडेड इनसाइड द मास ऑफ द पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड. ठीक है, एंड दिस पॉइंट इज द ओरिजिन ऑफ द दिस एक्सटर्नल जुगलर वेन. ठीक है, तो इज इट क्लियर हाउ द फॉर्मेशन ऑफ एक्सटर्नल जुगलर वेन टेक्स प्लेस एंड वेयर इट गेट्स फॉर्म. कैसे बनता है? इट इज फॉर्म्ड बाय द टू वेन्स एंड दीज टू वेन्स आर सुपरफिशियल टेम्पोरल एंड एक्सटर्नल मैक्सिलरी. ये एक्सटर्नल मैक्सिलरी है, ये यहां से लाएगी ब्लड, छोटी छोटी और वेन ज्वाइन करके बन जाएगा. एंड सुपरफिशियल टेम्पोरल वेन दैट ब्रिंग्स द ब्लड फ्रॉम द अपर पार्ट ऑफ द हेड एट द लेवल ऑफ पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड और इवन गेटिंग पार्शियली एम्बेडेड इन द पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड, इट फॉर्म्स अ लार्जर वेन एंड दैट वेन इज द एक्सटर्नल जुगलर वेन. इट इज वेरी लार्ज वेन एज वेल एज द सुपरफिशियल वेन. ठीक है, अभी आप जब थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में जाओगे तो इट इज वेरी कॉमन टर्म एक्सटर्नल जुगलर वेन बिकॉज ऑल द आईवी इंजेक्शन. आईवी इंजेक्शन आपको पता है, इंट्रावीनस इंजेक्शन. अभी जितने केसेस आप देख रहे हो तो सब जगह ड्रिप चढ़ी हुई है, ह्यूमन में भी देख रहे हो. तो हियर इन केस ऑफ एनिमल वी गिव द आईवी इंजेक्शन इज इन दिस एक्सटर्नल जुगलर वेन. देयरफॉर दिस वेन इज वेरी इंपॉर्टेंट, चाहे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बोलो, चाहे अप्लाइड से बोलो, चाहे आप आगे कभी भी ट्रीटमेंट करेंगे, तो दिस वेन इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो यू मस्ट नो द फॉर्मेशन ऑफ दिस वेन एज वेल एज कोर्स ऑफ दिस वेन. ठीक है, तो फॉर्मेशन कहाँ कैसे हो रहा है? How this gets formed by the superficial temporal vein that brings the blood from the upper part of the head, external maxillary vein that brings the blood from the lateral side of the this or lower part of the head region. And these two veins they unite to form the external jugular vein. ठीक है, अब external jugular vein बन गई है and it courses or descend कह सकते हैं, descend in the neck region. ठीक है, ये neck region में यहाँ पे it runs downwards and backwards. ठीक है, so this is the course of the external jugular vein and this vein is superficially placed. ठीक है, तो आप ये कह सकते this one is the left jugular external jugular vein. ठीक है, and it this vein is present. अगर muscle की बात करेंगे तो two muscles form a groove like structure. जैसे जैसे वेन जा रही है, एक टनल टाइप का या ग्रूव टाइप का स्ट्रक्चर बनेगा बाय टू मसल्स. ठीक है, इसके ऊपर एक मसल होती है दैट इज नोन एज ब्रेकियोसेफेलिकस मसल एंड लोअर साइड में, वो अभी मसल जब पढ़ेंगे बता दूंगी, लोअर साइड में देर इज अनदर मसल विच इज नॉट विजिबल हियर, दैट इज द स्टर्नोसेफेलिकस मसल. तो ब्रेकियोसेफेलिकस मसल डॉर्सली एंड स्टर्नोसेफेलिकस मसल वेंट्रली. ठीक है, आर प्रेजेंट एंड दीज टू मसल्स दे फॉर्म अ ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर और फरो, लॉन्गिट्यूडनल फरो, जिसमें कि थ्रू दैट ग्रूव दिस एक्सटर्नल जुगुलर वेन इट पासिस. ठीक है, और इट कोर्सेस. इतना समझ में आ गया, फॉर्मेशन ऑफ एक्सटर्नल जुगुलर वेन एंड कोर्स ऑफ द एक्सटर्नल जुगुलर वेन. ये कहाँ जाएगी? इट रन्स इन अ जुगुलर फरो विच इज प्रेजेंट इन द नेक रीजन. ठीक है, लोअर पार्ट ऑफ द नेक रीजन. ठीक है, तो ये यहाँ से आके, अब क्योंकि आपको मालूम है कि अल्टीमेटली ब्लड को लेके कहाँ जाना है? राइट साइड ऑफ द हार्ट. ठीक है, तो हियर दिस इज द एक्सटर्नल जुगुलर वेन.
अब थोड़ा सा इंटरनल जुगलर वेन के बारे में बात करते थे। ऑल द फॉर्मेशन ऑफ इंटरनल जुगलर वन इंटरनल जुगलर वेन इज नॉट वेरी क्लियर, फिर भी हम बता सकते हैं दिस इंटरनल जुगलर वेन इट ब्रिंग्स द ब्लड फ्रॉम द क्रेनियल कैविटी। आपको पता है ब्लड सप्लाई ऑफ ब्रेन मैंने अलग से पढ़ाया था, ठीक है। तो जितना भी ब्रेन के अंदर से जो वेन्स आएंगी, ठीक है, तो आफ्टर देयर पर्टिकुलरली साइनस से आती है, ड्यूरामेटर में साइनस होते हैं, तो दिस इंटरनल जुगुलर वेन दे कलेक्ट द ब्लड फ्रॉम द क्रेनियल कैविटी। ने कहां से कलेक्ट किया? हेड रीजन से, ठीक है। बट दिस इंटरनल जुगुलर वेन जो ग्रीनिश कलर की दिख रही है आपको, ये वाली पतली सी, ठीक है, इट इज मच थिनर देन द एक्सटर्नल जुगुलर वेन। वेन कलेक्ट द ब्लड फ्रॉम द ब्रेन, आपको बस इतना ध्यान रखना है, बाकी कौन सी वेन बना रही है दैट इज स्टिल थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बट यू मस्ट नो द इंटरनल जुगुलर वेन ब्रिंग्स द ब्लड फ्रॉम द क्रेनियल कैविटी, ठीक है। अब क्या हो गया, ये एक्सटर्नल जुगुलर वेन ये कोर्स कर रही है नेक रीजन में, इंटरनल जुगुलर वेन जुगुलर वेन वेयर वी सी एनीबडी इंटरनल जुगुलर वेन, नहीं पता किसी को इंटरनल जुगुलर वेन? पिछले लास्ट क्लास में बता ही रहे थे बहुत बार। मैम वेंट्रल साइड ऑफ कॉमन कैरोटिड आर्टरी, हाँ, किसके अंदर रहती है? गुड, ठीक है। तो दिस इंटरनल जुगुलर वेन जो है हमने तब तो पढ़ी नहीं थी, बस मेनली अपन पहले वेगो सिंपैथेटिक ट्रंक पढ़ लिया, फिर कॉमन कैरोटिड आर्टरी पढ़ ली। नाउ दिस इज इंटरनल जुगुलर वेन, ऑल्दो आई हैव नॉट शोन दी अदर पार्ट लाइक कॉमन कैरोटिड आर्टरी नहीं दिखाया नहीं, क्योंकि वो कॉम्प्लिकेशन हो जाता, ठीक है, इसलिए केवल मैंने इंटरनल जुगुलर वेन दिखाई है, क्योंकि बाकी चीज आप देख लिए तो ज्यादा डिस्ट्रैक्शन ना हो, तो ओनली आई ड्रॉ द पिक्चर ऑफ ओनली इंटरनल जुगुलर वेन, नॉट द वेगो सिंपैथेटिक ट्रंक, नॉट कॉमन कैरोटिड आर्टरी, क्योंकि आर्टेरियल सिस्टम पहले पढ़ चुके। ओके, वी आर गिविंग मोर एम्फेसिस ऑन द इंटरनल जुगुलर वेन, ठीक है। तो इंटरनल जुगुलर वेन ब्रिंग्स द ब्लड फ्रॉम द क्रेनियल कैविटी एंड इट कम्स आउट थ्रू जुगुलर फोरामेन, ठीक है। आपको पता है जुगुलर फोरामेन के बहुत बार पढ़ लिया अपन ने, और फोरामेन लेसर, तो ये क्रेनियल कैविटी से बाहर कैसे आएगी? इट कम्स आउट थ्रू जुगुलर फोरामेन, ठीक है। तो दिस इंटरनल जुगुलर वेन अलोंग विद कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड वेगो सिंपैथेटिक ट्रंक इट इज डीपली सिचुएटेड, जुगुलर वेन इज सुपरफिशियल, ठीक है, सुपरफिशियल है, इसीलिए हम इसमें आईवी इंजेक्शन देते हैं और इंट्रावीनस इंजेक्शन देंगे, वो अप्लाइड पार्ट में और बता दूंगी मैं। तो थोड़ा क्लियर हुआ अबाउट द एक्सटर्नल जुगुलर वेन, हाउ दिस गेट फॉर्म, ठीक है, एंड इंटरनल जुगुलर वेन ब्रिंग्स द ब्लड फ्रॉम द क्रेनियल कैविटी, अगेन इट डिसेंड इन डीप पोर्शन ऑफ द दिस नेक रीजन, ठीक है। अब ये दोनों पीछे की तरफ चल रही है, ये दो पेयर बने हैं, दिस इज ऑफ लेफ्ट, लेफ्ट इंटरनल जुगुलर वेन, लेफ्ट एक्सटर्नल जुगुलर वेन, इन द सेम मैनर, क्योंकि ये दोनों साइड है तो राइट साइड में भी होगा, ठीक है, जो राइट साइड से ब्लड लेके आ रहा है राइट पोर्शन ऑफ द हेड रीजन, ठीक है, तो इन द सेम मैनर राइट साइड इज ऑल्सो हैविंग दिस इज द राइट एक्सटर्नल जुगुलर वेन जो लाइट ब्लू कलर की दिख रही है, डायग्राम थोड़ा सा फेंट है, ठीक है, एंड दिस अनदर थिन जो लाइन दिख रही है ग्रीनिश, एंड दिस इज द राइट इंटरनल जुगुलर वेन। इतना क्लियर हो गया, दोनों के पेयर समझ में आ गए, राइट इंटरनल जुगुलर वेन, राइट एक्सटर्नल जुगुलर वेन, हियर इज द लेफ्ट इंटरनल जुगुलर वेन एंड लेफ्ट एक्सटर्नल जुगुलर वेन, ठीक है, एंड दीज फोर वेन्स दे रन इन अ नेक रीजन, ठीक है, इन द करेस्पॉन्डिंग साइड, राइट वाली राइट साइड में चलेगी, उनके बीच में जो जगह है वहां पे मसल होगी, वहां पे ईसोफेगस होगा, ट्रैकिया सब रन करेगा, ठीक है, जो कि मैंने नहीं दिखाया। तो ये राइट पेयर चल रहा है, ठीक है, नीचे जा रहा है, सिमिलर मैनर द लेफ्ट पेयर इज ऑल्सो गोइंग डिसेंड इन द नेक रीजन, ठीक है, एंड जस्ट बिफोर एंटरिंग इन साइड द थोरेसिक कैविटी, फॉर दिस आई हैव शोन द वन रिब ओनली, ठीक है, एक ही फर्स्ट रिब मैंने बताई है, ठीक है, तो दिस इज द इनलेट ऑफ द थोरेसिक कैविटी कह सकते हैं, इसके बाद और भी रिब है जो नहीं दिखाई है, जो है आपको पता है थर्ड से सिक्स तक लेवल तक होता है, तो यहाँ कहीं थर्ड होगी, ओके, तो बिफोर एंटरिंग इन साइड द थोरेसिक कैविटी और जस्ट बिफोर द और जस्ट इन फ्रंट ऑफ द फर्स्ट रिब, ठीक है, दिस एक्सटर्नल जुगुलर वेन एंड इंटरनल जुगुलर वेन ऑफ ईच साइड, ठीक है, मतलब ये लेफ्ट एक्सटर्नल जुगुलर वेन और लेफ्ट इंटरनल जुगुलर वेन दे जॉइन, ठीक है, लेफ्ट वाली ये जॉइन हो गई, सिमिलर इन द सिमिलर मैनर राइट साइड की भी दिस राइट एक्सटर्नल जुगुलर वेन एंड राइट इंटरनल जुगुलर वेन जॉइन टू फॉर्म, ये एक कॉमन पॉइंट ये हो गया, एक कॉमन पॉइंट ये हो गया, तो दिस वेन दे फॉर्म द कॉमन जुगुलर वेन,
ठीक है, तो ये लेफ्ट की कॉमन जुगुलर वेन हो गई क्योंकि इंटरनल और एक्सटर्नल मिल गई है, ठीक है, क्योंकि उनका काम हो गया खत्म, इन्होंने हेड से पूरा, एक ने क्रेनियल कैविटी से ब्लड लिया है, एक ने हेड रीजन से लिया है ब्लड, ठीक है। अब इनको क्योंकि अल्टीमेटली दे हैव टू पोर द ब्लड इन द राइट साइड ऑफ द हार्ट, ठीक है, और राइट एट्रियम ऑफ द हार्ट, तो ये दोनों ज्वाइन करेगी राइट इंटरनल, सॉरी लेफ्ट इंटरनल जुगुलर वेन, लेफ्ट एक्सटर्नल जुगुलर वेन इन द सेम मैनर, दिस राइट एक्सटर्नल जुगुलर वेन एंड राइट इंटरनल जुगुलर वेन, ठीक है, ऑन द कॉरेस्पॉन्डिंग साइड दे ज्वाइन एंड टू फॉर्म द, दिस वन इज द लेफ्ट कॉमन जुगुलर वेन एंड दिस वन इज द राइट कॉमन जुगुलर वेन। इतना क्लियर हुआ? एनीबॉडी डाउट, किसी को है इसमें कोई डाउट? फॉर्मेशन ऑफ वेन, कोर्स ऑफ वेन, किसी को भी डाउट अभी पूछो। मैम, हाउ एक्सटर्नल जुगुलर वेन एंड इंटरनल जुगुलर वेन आर सेपरेटेड? दे आर सेपरेटेड बाय द प्रेजेंस ऑफ द मसल्स, ठीक है, मसल्स रहेगी और दिस इंटरनल जुगुलर वेन इज प्रेजेंट इन द कैरोटिड शीथ, पहली चीज, ठीक है, बीच में कुछ मसल्स भी होती है, ठीक है, और इंटरनल जुगुलर वेन इज डीपली सिचुएटेड, वेयर एज एक्सटर्नल जुगुलर वेन इज प्रेजेंट जस्ट बीनीथ द स्किन, इनके बीच में कुछ मसल्स होती है जो इनको सेपरेट करती है, ठीक है। क्या रहेगी? प्रेजेंस ऑफ द मसल्स, जैसे मैंने ब्रेकियोसिफेलिकस स्टेनोसिफेलिकस बताया था, ठीक है, सम कनेक्टिव टिश्यू इज आल्सो देयर, तो ये सेपरेट रहेगी, बिल्कुल अलग अलग दिखती है। अगर आप डाइसेक्शन करके देखोगे तो एक्सटर्नल जुगुलर वेन बिल्कुल ऊपर की तरफ है, जस्ट बीनीथ द स्किन, ठीक है, उसके बाद कुछ फेशिया वाला स्ट्रक्चर होगा, कुछ मसल्स होगी, उसके बाद डीपली सिचुएटेड जो होती है इंटरनल जुगुलर वेन और कैरोटिड शीथ व्हिच इज मोर एडजेसेंट टू द ट्रैकिया एंड इसोफेगस, क्योंकि ट्रैकिया इसोफेगस बिल्कुल अंदर बीचों बीच है, ठीक है, तो इंटरनल जुगुलर वेन बिल्कुल ट्रैकिया और इसोफेगस के पास होगा, ट्रैकिया के पास कह सकते हैं, शीत के अंदर, ठीक है, वेयर एज एक्सटर्नल जुगुलर वेन बिल्कुल बाहर की तरफ, स्किन की तरफ है, इनके बीच में क्या क्या सेपरेशन की आप बोल रहे हो, तो मसल होगी एंड कनेक्टेड टिश्यू, ठीक है, तो बाय द प्रेजेंस ऑफ मसल्स एंड इन कनेक्टेड टिश्यू दीज टू वेन आर सेपरेटेड, बिल्कुल अलग अलग होती है, ठीक है। इतना क्लियर हुआ? यस मैम। एनीबॉडी जल्दी बताओ, बैटरी जाने वाली है। यस मैम। यस, यू आर नॉट ऑडिबल बेटा, थोड़ा सा प्रॉब्लम है सुनने में, क्लियर नहीं वॉइस, और ठीक बोल। नेक रीजन मसल्स ऑफ द, एट दैट टाइम आई हैव नेटवर्क इशू। नेटवर्क क्या पड़ा बताना है बेटा, नेटवर्क इशू था आपको अबाउट? हाँ सुनो, वो फिर बताऊंगी बाद में। एक्सटर्नल जुगुलर वेन जो है दैट इज प्रेजेंट इन अ जुगुलर फरो और जुगुलर ग्रूव, ठीक है, तो दिस जुगुलर ग्रूव मतलब लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव, जैसे वेन ट्रेवल कर रही है तो दैट ग्रूव इज आल्सो लॉन्गिट्यूडनल, मतलब बिल्कुल लंबाई में नेक के साथ साथ चलेगा, ठीक है, एंड दैट ग्रूव लॉजेस द एक्सटर्नल जुगुलर वेन, द फॉर्मेशन ऑफ दैट ग्रूव टेक्स प्लेस डॉर्सली बाय द ब्रेकियोसिफेलिकस, तो ब्रेकियोसिफेलिकस एक फ्लैट मसल, वो भी नेक में चलती है बिल्कुल फ्लैट फ्लैट, बिल्कुल आप देखोगे तो यहाँ पे चपटी सी मसल ऐसे चलेगी ब्रेकियोसिफेलिकस, ठीक है, बैंड लाइक, ठीक है, तो उसकी वेंट्रल बॉर्डर बनाएगी डॉर्सल बॉर्डर ऑफ द जुगुलर फरो। इन द सेम मैनर नेक इज ऑल्सो हैविंग अनदर मसल दैट इज स्टर्नोसिफेलिकस, स्टर्नोसिफेलिकस मतलब स्टर्नम से जो हेड तक जाएगी, तो यहाँ पे एक मसल, सॉरी एक मसल और होती है दैट इज स्टर्नोसिफेलिकस, तो डॉर्सल बॉर्डर ऑफ द स्टर्नोसिफेलिकस फॉर्म्स द वेंट्रल बाउंड्री ऑफ द जुगुलर फरो, ठीक है, उसको और मसल में मैं क्लियर कर दूंगी हाउ द फॉर्मेशन ऑफ जुगुलर फरो टेक्स प्लेस, ठीक है, ऊपर उसकी ब्रेकियोसिफेलिकस मसल होती है, नीचे होती है ब्रेकियोसिफेलिकस, तो देयर इज फॉर्मेशन ऑफ ए ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, इन द नेक रीजन एंड अलोंग दैट ग्रूव द एक्सटर्नल जुगुलर वेन इट ट्रैवर्सेस, क्लियर हुआ? यस, ठीक है, अभी मसल भी पढ़ेंगे तो उसमें और क्लियर हो जाएगा, दोनों मसल के बारे में बता दूंगी, ठीक है। ना लेट ज्वाइन कर रहे, कौन है? अभिषेक इतना लेट क्यों ज्वाइन कर रहे हो? जब मन आता तब ज्वाइन कर लेते हो। ओके, ठीक है, अभी इतना क्लियर हो गया। देन देयर इज फॉर्मेशन ऑफ द कॉमन जुगुलर वेन बाय यूनियन ऑफ राइट एंड राइट एक्सटर्नल एंड इंटरनल जुगुलर वेन एज वेल एज लेफ्ट एक्सटर्नल एंड लेफ्ट इंटरनल जुगुलर वेन, ठीक है, तो ये कॉमन जुगुलर वेन बन गई राइट एंड लेफ्ट,
and that these two common jugular vein that enter inside the thoracic cavity, and while entering inside the thoracic cavity they receive ek blue color ka ek aur band ja raha hai, theek hai, they receive the blood from the axillary vein. देखो आपको याद होगा जब मैंने आर्टीरियल सप्लाई शुरू किया था तो क्या बताया था, ब्रेकियोसेफेलिक ट्रंक, ठीक है, तो ब्लड जब जा रहा था तो कहां कहां जाएगा, ब्रेकियो मींस लिम्ब रीजन में जा रहा था, ठीक है, जो कि सबक्लेवियन आर्टरी बताई थी मैंने या एक्सिलरी आर्टरी बताई थी, और दूसरा सेफेलिक वाला जो कि कॉमन कैरोटिड आर्टरी के थ्रू गया था. तो इन द सेम मैनर, ठीक है, ब्लड इज कलेक्टेड. तो हेड से तो अपन ने भी ब्लड कलेक्ट कर लिया वाया एक्सटर्नल जुगुलर वेन और इंटरनल जुगुलर वेन, इन दोनों ने कलेक्ट करके कहां से लिया है ब्लड, फ्रॉम द हेड रीजन एज वेल एज क्रैनियल कैविटी, ठीक है. बट अब लिम्ब रीजन से, क्योंकि जैसे गया था वैसे वापस भी आना है, तो लिम्ब रीजन में जो वीनस ब्लड आएगा थ्रू द दिस एक्सिलरी वेन, ठीक है, तो पैर से भी जो पहले आर्टरी की सप्लाई हुई थी सिमिलरली अब वेन भी उल्टा जाएगी, ठीक है. तो दिस कॉमन जुगुलर वेन इट रिसीव्स द एक्सिलरी वेन, एक्सिलरी वेन. अब ये सब मिलके राइट साइड लेफ्ट साइड दोनों कॉमन जुगुलर वेन मिल गई, एंड ऑल्सो रिसीव्स द राइट एंड लेफ्ट एक्सिलरी वेन. अब यहाँ लेफ्ट एक्सिलरी वेन जाएगी, इस तरफ से राइट एक्सिलरी वेन, दे कंबाइन टू फॉर्म अ लार्जर वेन, ठीक है, और इसका डेस्टिनेशन कह सकते हैं, एंड देन फॉर्म द क्रेनियल, ये वाला जो एरिया कहलाएगा, दिस इज नोन एज क्रेनियल वेना केवा, एंड पॉइंट वेयर दिस in the joint, and this point is known as jugular confluent. Here the union of ye jo point maine ye banaya cursor, theek hai, where the union of the both side vein takes place, and these veins they bring the blood from the this head and neck region as well as the limb region. Ab pure jagah se limb se bhi aa gaya blood, head and neck se bhi aa gaya, कंप्लीटली बना मिलके क्या बनाएंगे, एक पॉइंट बनाएंगे, मतलब पॉइंट मतलब दैट कॉमन एरिया दैट इज जुगुलर कॉन्फ्लुएंट, एंड फ्रॉम दिस जुगुलर कॉन्फ्लुएंट अ सिंगल वेन रन्स, एंड दैट वेन और दैट लार्जर वेन इज नोन एज क्रेनियल वेना केवा, एंड अल्टीमेटली दिस क्रेनियल वेना केवा दैट ड्रेन द ब्लड इन द राइट एट्रियम, ठीक है. तो हाउ द फॉर्मेशन ऑफ क्रेनियल वेना केवा टेक्स प्लेस, और द फॉर्मेशन ऑफ द एक्सल जुगुलर वेन, इंटरनल जुगुलर वेन, एंड दैट रिसीव्स द एक्सिलरी वेन. इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम, क्या क्या टर्मिनोलॉजी बताई, बताओ व्हाट इज जुगुलर कॉन्फ्लुएंट. Axillary vein and common right jugular vein joints and left jugular vein and एक्सिलरी वेन ज्वाइन कर रहा है प्लस राइट एंड लेफ्ट कॉमन जुगुलर वेन, ठीक है, राइट एंड लेफ्ट एक्सिलरी वेन, राइट एंड लेफ्ट कॉमन जुगुलर वेन, दे यूनाइट एट अ पॉइंट एंड दैट इज नोन एज जुगुलर कॉन्फ्लुएंट. मतलब सारी की सारी जो वेन जहां जहां से आनी थी आके दे यूनाइट एंड केवा स्टार्ट्स. तो हाउ द ब्लड कम्स फ्रॉम द हेड एंड नेक रीजन एंड द लिम्ब रीजन. अभी लिम्ब रीजन का अपन ने आर्टेरियल सप्लाई भी नहीं पढ़ी, तो उसको अपन ने बहुत ज्यादा एम्फेसिस नहीं दिया. तो इतना क्लियर हुआ आप लोग को regarding ma'am where does this interjugular vein terminates? Pardon beta, where ma'am interjugular vein kahan terminate hoti hai? Terminate internal jugular vein, theek hai, internal and external jugular vein they unite to form the common jugular vein. Here I have shown the picture na, ye point dikh raha hai, theek hai, internal jugular vein termination kahan pe hoga, दोनों मिल गई ना एक्सटर्नल और इंटरनल, दे यूनाइट, तो इसका टर्म इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों का टर्मिनेशन अपन कह सकते हैं कॉमन टू फॉर्म द कॉमन जुगुलर वेन, ठीक है. तो बोथ गेट टर्मिनेटेड बाय यूनाइटिंग टू फॉर्म द कॉमन जुगुलर वेन. तो इंटरनल जुगुलर वेन का भी यूनियन वही टर्मिनेशन वहां हो जाएगा, ठीक है, दोनों का हो जाएगा. क्लियर हुआ नहीं हुआ, यू वॉन्ट टू नो द टर्मिनेशन ऑफ इंटरनल जुगुलर वेन? यस मैम. Termination by joining with the external jugular vein to form the common jugular vein. ठीक है, और किसी को? Cranial vein क्या है, एक ही होगी ना नंबर में? हाँ, एक ही होगी ना, पूरे आगे से पूरा एक caudal होगी, एक cranial होगी. तो cranial का अपन ने formation, क्योंकि अपन अभी head neck का पूरा circulation पढ़ रहे थे,
तो फॉर्मेशन हो कैसे होगा इनकी यूनियन से, राइट एंड लेफ्ट और एक्सिलरी सब मिलके क्या बना देंगे, एक एक क्रैनियल वेना केवा बनाएंगे, ठीक है। ऑल दो अगर फाउल में अपन पढ़ेंगे, फाउल में दो क्रैनियल वेना केवा होती है, ठीक है, उसमें जुगलर कॉन्फ्लुएंट नहीं बनता, सीधे सीधे जुगलर क्रैनियल वेना केवा बनती है, वो फाउल के केस में होता है दो वेना केवा। बट मैमल्स में आप देखोगे तो ओनली सिंगल क्रैनियल वेना केवा इज प्रेजेंट, सिंगल कॉडल वेना केवा, ठीक है। यहाँ पे मैंने अभी हार्ट में कॉडल वेना केवा नहीं दिखाया, जरूर आयोटा दिखा दी है, ठीक है, क्रैनियल आयोटा, कॉडल आयोटा एंड दिस इज अ क्रैनियल वेना केवा, हालांकि कॉडल वेना केवा अभी नहीं दिखा, ये दिस इज पल्मोनरी ट्रंक, हमेशा इस तरीके से टर्न रहता है पल्मोनरी ट्रंक, इट अराइजेस फ्रॉम द राइट वेंट्रिकल, ये क्लियर दिख रहा है, हार्ट पढ़ा होगा तो राइट आगे की तरफ रहता है ना, राइट वेंट्रिकल ये। एनी कंफ्यूजन? रघुवंशी? यस मैम। क्लियर हुआ? यस मैम। फॉर्मेशन ऑफ एक्सल जुगलर वेन कैसे होगा, बाय नेम द टू वेन्स व्हिच फॉर्म द एक्सल जुगलर वेन, टू वेन्स, सुपरफिशियल टेम्पोरल एंड एक्सटर्नल मैक्सिलरी। गुड, ठीक है। नितिन, दिस व्हाट इज जुगलर कॉन्फ्लुएंट, हालांकि पहले पूछ दिया मैंने। And jugular confluent is a point where right and left common jugular vein and right and left axillary vein. हाँ, और ठीक है, ठीक है, सब मिलके क्या बनाएंगे, jugular confluent, ठीक है, okay, तो इसमें किसी को कोई confusion नहीं है, right? Blood circulation अपना head and neck का पूरा हो चुका है, आपने artery पूरी पढ़ ली है, ठीक है, axillary carotid artery, artery, ठीक है, occipital artery. इनकी ब्रांचेस पढ़ ली, अब ब्लड कैसे रिटर्न हो रहा है ये भी पढ़ ली है, ठीक है, जब तक बैटरी चल रही थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। तो देयर इज नो प्रॉब्लम रिगार्डिंग दिस एक्सटर्नल इंटरनल जुगलर वेन, ओके। देन आई वांट टू शो द टोपोग्राफी, अभी तो मैंने केवल पिक बताया था, पोजीशन ऑफ दिस, हियर दिस पिक्चर शोइंग, देखो यहां से देखोगे आप, ठीक है, दिस इज द पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड, ये कौन सी ग्लैंड है, पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड, उसके नीचे ये जो जा रही है मैंडिबुलर है, सबमैंडिबुलर जिसको कह सकते हैं, सबमैक्सिलरी ग्लैंड, ठीक है। तो हियर आप देखोगे एक वेन ये जा रही है, दिस वन, दिस वन, ठीक है, तो दिस इज द दिस सुपरफिशियल टेम्पोरल वेन, हियर इज दिस वन एक्सटर्नल जुगलरी वेन, सॉरी एक्सटर्नल मैक्सिलरी वेन, दीज टू वेन्स दे यूनाइट टू फॉर्म द एक्सटर्नल जुगलर वेन, तो ये एक्सटर्नल जुगलर वेन ये नीचे रन कर रही है, कहां से स्टार्ट हुई है, पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड के पास से, ठीक है। इवन गेट्स पार्ट, अगर आप यहाँ पे देखो भी डिसेक्शन करोगे तो आपको जुड़ी हुई यहाँ पे वेन दिखाई देगी बिल्कुल, दैट इज पार्शियली एम्बेडेड इन द पैरेन्काइमा और मास ऑफ द पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है। अब यहाँ पे यूनाइट होके बन गया, देयर इज फॉर्मेशन ऑफ एक्सटर्नल जुगलर वेन, ठीक है, ये एक्सटर्नल जुगलर वेन ये नीचे रन कर रही है। आप इधर पे अंदर की तरफ देखोगे कॉमन कैरोटिड आर्टरी, वो जो कि अंदर की तरफ है, कि नीचे जो दिख रही है ऐसे नहीं होती है, दैट इज डीपली सिचुएटेड, ठीक है। और यहाँ पे टोपोग्राफी में आप देखोगे ट्रैकिया, दैट इज आल्सो टुवर्ड्स द मीडियल साइड, ये जो है थोड़ा मसल आपको यहाँ दिखाई दे रही है, सॉरी ईसोफेगस, देयर इज ईसोफेगस दैट रन्स ऑन द डॉर्सल, ईसोफेगस पढ़ लिया आपने, कोर्स ऑफ ईसोफेगस? नो मैम। निधि मैंने पढ़ा है अभी नहीं? नो मैम। अच्छा, तो कोर्स पढ़ोगे ईसोफेगस का, तो दिस द मैक्सिमम पार्ट ऑफ द ईसोफेगस दैट रन्स ऑन द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द ट्रैकिया, ठीक है, फिर सेकंड थर्ड सर्वाइकल वर्टिब्रे में जाने के बाद ये फिर लेफ्ट साइड में आ जाएगी, तो ये जो ट्यूब रन कर रही है जस्ट ऑन द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द ट्रैकिया, ये ट्रैकिया है जिसमें रिंग लगे ना कर रहा है, दैट इज ईसोफेगस, और ये जो आपको दिखाई दे रही है एक्चुअली दिस इज टुवर्ड्स द लेफ्ट साइड और बाहर की तरफ होनी चाहिए, दिस इज एक्सटर्नल जुगलर वेन, ठीक है, ये जो जा रही है, और उसी के नीचे आप देख रहे कॉमन कैरोटिड आर्टरी, वो नीचे नहीं होती, अंदर है, ये दिख रही है ना रेड कलर की, ठीक है, इसके नीचे नहीं होती है, दिख रहा है ऐसे नीचे, बट इट इज डीपली सिचुएटेड बिकॉज इंटरनल जुगुलर वेन, कॉमन कैरोटिड आर्टरी, वेगो सिंपैथेटिक ट्रंक, ऑल दीज आर दी डीपली, ठीक है। यहाँ पे एक मसल दिखा रही है ब्रेकियोसेफेलिकस मसल, ये दिख रही है ना, ये कट है, ठीक है, तो ब्रेकियोसेफेलिकस जो मसल है दैट रन्स लाइक दिस, ठीक है,
और आप यहाँ पे देखोगे नीचे की तरफ अनदर मसल दैट इज स्टर्नोसिफेलिकस. तो स्टर्नोसिफेलिकस और ब्रेकियोसिफेलिकस, ये जा रही ब्रेकियोसिफेलिकस, दोनों क्या बनाएगी फॉर्म द जुगलर फरो. ठीक है, एंड दिस जुगलर एंड इन दिस क्लियर हो गया रिगार्डिंग एक्सटर्नल एंड इंटरनल जुगलर वेन. ठीक है, थोड़ा बहुत मैं बता देती हूँ आपको. यहाँ जो दिख रहा है फर्स्ट इज द ऑर्बिकुलरिस ओरिस मसल, सॉरी ऑक्युलाई मसल. ऑर्बिकुलरिस ऑक्युलाई मसल इज द स्फिंक्टर मसल ऑफ आई. हम आपको ऑब्जेक्टिव के लिए पता होना चाहिए. ऑर्बिकुलरिस ओक्युलाई इज द मसल ऑफ आई. ये सब मसल मैं और पढ़ाऊंगी आगे. ठीक है, हियर इज द मेलारिस मसल. मेलार बोन यहाँ होती है. ठीक है, एंड द मसल विच इज प्रेजेंट ऑन द मेलार रीजन. ठीक है, दिस इज मेलारिस मसल. एंड अनदर मसल दिस इज जायगोमेटिक मसल. जायगोमेटिक मसल देखो बैंड लाइक है. इट स्टार्ट फ्रॉम द एंगल ऑफ माउथ. यहाँ से स्टार्ट होके बैक साइड जाएगी, मेलार के पीछे तक जा रही. दिस मसल इज जायगोमेटिकस. दीज आर दी सम इंपॉर्टेंट मसल्स ऑफ द हेड रीजन. ठीक है, वन इज ऑर्बिकुलरिस ओरिस हो गया, सॉरी ऑर्बिकुलरिस ऑक्युलाई. ठीक है, दिस इज जायगोमेटिक मसल विच इज प्रेजेंट ऑन द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द माउथ. ठीक है, रन्स फ्रॉम द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द माउथ एंड ends at the level of this zygomatic bone. ठीक है, ये वाली. अच्छा, एक sphincter muscle of mouth होती है. Name that muscle. Orbicularis oris. Orbicularis oris, good. ठीक है, sphincter muscle of eye हो गया. फिर और कोई मसल यहाँ पे नहीं दिख रही. अच्छा, यहाँ पे एक मसल लिखा है कि बक्सिनेट में यहाँ इन द चीक रीजन. ये तो मेलारिस हो गई. ठीक है, हियर देयर इज अनदर मसल व्हिच इज प्रेजेंट इन द चीक रीजन एंड दैट मसल इज, बताओ चीकी मसल. बक्सिनेट. ठीक है, अब जहाँ पे पैरोटिड ग्लैंड बनी हुई है इस जगह पे जो है ये एंगल ऑफ द जॉ मैंडिबल होगी और मैक्सिला के इधर यहाँ देयर इज अनदर मसल इज प्रेजेंट एट द एंगल ऑफ जॉ दैट इज द मैसेटर मसल एंड मैसेटर मसल इज द मेन मैस्टिकेटरी मसल. ठीक है, स्प्लीनियस हो गई, ये मसल ऑफ द नेक है, उसमें अपन पढ़ लेंगे स्प्लीनियस देन लिम्फ नोड. तो ठीक है, तो दिस इज ऑल अबाउट द दिस फॉर्मेशन ऑफ द और ड्रेनेज ऑफ द हेड एंड नेक रीजन बाय द एक्सटर्नल एंड इंटरनल जुगुलर वेन. ठीक है, तो इन दिस जुगुलर वेन बिकॉज इट इज सुपरफिशियली प्लेस्ड वी गिव द IV इंजेक्शन. ठीक है, इसको आपके सीनियर सबको पता होगा हाउ वी गिव द इंट्रावीनस इंजेक्शन इन द दिस एक्सटर्नल जुगुलर वेन. पहली चीज तो दिस जुगुलर वेन इज सुपरफिशियली प्लेस्ड. क्यों हम देते हैं IV इंजेक्शन जुगुलर वेन, एक्सटर्नल जुगुलर वेन में, इंटरनल में नहीं देंगे? ठीक है, क्योंकि इंटरनल तो काफी थिन है. तो पहली चीज दिस कैलिबर और डायमीटर ऑफ द वेन इज मोर एक्सटर्नल जुगुलर वेन का. सेकेंड थिंग दिस द वेन इज सुपरफिशियली प्लेस्ड, बिल्कुल स्किन के नीचे होती है. द वेन इज सुपरफिशियली प्लेस्ड. ठीक है, एंड वेन वी गिव द IV इंजेक्शन तो डायरेक्शन जो नीडल का होगा, ठीक है, ऑलवेज टुवर्ड्स द हेड साइड नॉट द हार्ट साइड. हार्ट साइड में ना रह के उल्टा अपोजिशन में रहेगा. ठीक है, टू प्रिवेंट द शॉक. इसलिए सीधे सीधे जो भी फ्लूइड जा रहा है सीधे हार्ट में ना जाके अपोजिट डायरेक्शन में हम नीडल का डायरेक्शन रखते हैं. ठीक है, दिस इज सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट रिगार्डिंग अप्लाइड एनाटॉमी. ठीक है, जब आप ट्रीटमेंट करोगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा. तो दिस एक्सटर्नल जुगुलर वेन इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, बाकी और मसल के बारे में और मसल्स ऑफ द फोर लिम मैं नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करूंगी बिकॉज वी हैव टू स्टडी अबाउट द दिस ब्लड सप्लाई टू फोर लिम. अपन ने हेड नेक की पढ़ ली है, अब फोर लिम की हेड ब्लड सप्लाई पढ़नी, वो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे. ठीक है, अच्छा ये बताओ स्ट्रेंथ बहुत कम क्यों है, 57 स्टूडेंट्स आर देयर, क्या करें बताओ? Only 57 students are attending the classes. Nitin? Yes, ma'am. क्या करना चाहिए, इतने कम बच्चे फिर एग्जाम में क्या करेंगे? ऑनलाइन क्लास में काफी ऑप्शन आते हैं.
अपनी तरफ से अटेंड करना चाहिए बेटा, है ना? ठीक है, तो जितना पढ़ा रहे आप लोगों को क्लियर है? कोई प्रॉब्लम है इसमें? मैडम पढ़ा रही है, मैं पढ़ा रही हूँ, टल्टी टू अंडरस्टैंड? सबके पास किताब है ना, सॉफ्ट कॉपी है? मैम एग्जाम कब होंगे? एग्जाम अभी मई के एंड में होना था, अब जब कॉलेज खुलेगा तब क्लियर होगा कि कब एग्जाम होना है, ठीक है? बट आप लोग प्रिपेयर रहिए, मई के एंड में भी करा सकते हैं, ठीक है? और जितना सिलेबस कंप्लीट हो गया है, जितना मैंने पढ़ा दिया, जितना निधि मैडम ने पढ़ा दिया है, पूरा सिलेबस आएगा जितना कोर्स पढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है? लाइक अच्छा, सब्जेक्टिव के हिसाब से बड़े क्वेश्चन लाइक ब्लड सप्लाई टू ब्रेन, जिसमें लिखने को मैटर है, ठीक है? एंड ऑफ द एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी, इंटरनल कैरोटिड आर्टरी, इसको आप जस्ट रीड कर लेना एक टेबल के फॉर्म में, देयर इज नो नीड टू डिस्क्राइब दिस, ठीक है? मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। तो ऑब्जेक्टिव के लिए जरूर इंपॉर्टेंट है, बट डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जिसमें आप कम से कम 2-3 पेज लिख सको या 2 पेज लिख सको, दैट इज लाइक ब्लड सप्लाई टू ब्रेन हो गया, देन क्रेनियल नर्व्स के टेबलर फॉर्म में आ सकता है, बट डिस्क्रिप्शन में ट्राइजेमिनल नर्व हो गई, देन दिस वेगस नर्व, दीज टू आर वेरी इंपॉर्टेंट, कभी कभी फेशियल भी पूछ सकते, बट यू मस्ट नो द डिस्क्रिप्शन ऑफ दीज टू नर्व एटलीस्ट, ठीक है? इसके बारे में आपको पूरा पूरा लिखने बनना चाहिए, डायग्राम बनाना। अच्छा, डायग्राम इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, जब भी डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन दोगे, 5 नंबर का आ रहा है या 4 नंबर का आ रहा है, तो यू हैव टू ड्रॉ द डायग्राम ऑल्सो, ठीक है? तो जितने भी नर्व पढ़ा दिए, तो उनमें से ये 2 नर्व तो डिस्क्रिप्शन के लिए इम्पोर्टेंट है, अदरवाइज जितने अदर नर्व्स दे आर इम्पोर्टेंट फॉर ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चंस। तो जो टेबल बना हुआ है उसको आप बहुत अच्छे से याद कर लेंगे, लाइक एग्जिट ऑफ द नर्व, कौन सी नर्व कहाँ से निकल रही है, कोई नर्व जुगुलर फोरामेन से निकल रही है, कोई फोरामेन लेस इससे ओवल फोरामेन से निकल रही है कोई नर्व, ठीक है? तो आपको अटैचमेंट ऑफ द नर्व कहाँ ब्रेन में कहाँ अटैच है, सेकेंड थिंग फ्रॉम वेयर दिस नर्व कम्स आउट, एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द नर्व, ये टेबलर फॉर्म में सभी नर्व का याद करना है, क्रेनियल नर्व्स का, एंड जो डिस्क्रिप्शन देना है अगर आता है बड़े क्वेश्चन में 4 or 5 marks का अबाउट द वेगस नर्व एंड ट्राइजेमिनल नर्व, ठीक है? इतना क्लियर हो गया। सिमिलरली अगर आप ये देखोगे ब्रेन में, तो ब्रेन में आपको पूरे नाम पता होने चाहिए डिफरेंट पार्ट्स के, डिस्क्रिप्शन तीनों में से किसी का भी आ सकता है, लाइक दिस प्रोजन से फ्लॉन भी आ सकता है, या शॉर्ट नोट में कभी कॉर्पस ट्राइटम दे सकते हैं, या शॉर्ट नोट्स में आपको मैनेंजेस दे सकते हैं, यू मस्ट नो अबाउट द ड्यूरा मैटर, ड्यूरा मैटर के तीनों फोल्ड, किसी को याद है फोल्ड्स ऑफ द ड्यूरा मैटर? चौधरी एक याद है, फॉक्स सेरेब्राई, हाँ। दूसरा क्रूरा सेरेब्राई, टेंटोरियम सेरेब्रम एंड डायफ्राम सेले, डायफ्राम सेले, ओके। तो दीस थ्री आर द this folds of the dura mater, ठीक है? Then formation of the ventricle, lateral ventricle का formation बनना चाहिए आपको, कैसे formation होता है? Then components of the mid brain, mesencephalon is composed of, आंचल बघेल, yes ma'am, क्या होता है mid brain में? ma'am corpus cortegema होता है, और क्रूरस सेरेब्राई होता है, और सेरेब्रल पेडंकल होता है, सेरेब्रल पेडंकल होते हैं, ठीक है? जिसको क्रूरा सेरेब्राई कह सकते हैं अपन, यस मैम, ठीक है? एक मिनट, चिन्मय इज प्रेजेंट और नॉट? चिन्मय दास इन क्लास, अटेंड करोगे तो आप ही को फायदा है बेटा। तो रिगार्डिंग दिस एक्सटर्नल इंटरनल जुगलर वेन, नो प्रॉब्लम, ठीक है? तो द नेक्स्ट क्लास बी ऑन मंडे, कल क्लास नहीं होगी, कल ईद है,
ठीक है, तो माय बैटरी इज गोइंग डाउन, ठीक है, मुझे पता था। तो नेक्स्ट क्लास कब होगी आप लोग की? मंडे को होगी, टुमारो देर इज नो क्लास, सैटरडे को भी ऑफ रहेगा एंड ऑन मंडे वील हैव नेक्स्ट क्लास, ठीक है, दैट विल बी टेकन बाय द डॉक्टर निधि गुप्ता, ठीक है। तो और कोई डाउट अपार्ट फ्रॉम स्टडीज, आर यू फेसिंग एनी प्रॉब्लम? बैटरी कभी भी जा सकती, जल्दी बताओ। मैम फर्स्ट लेने की कोशिश कर रहा था, आर्किटेक्ट मिल नहीं रही, आवाज नहीं आ रही बेटा, थोड़ा जोर से बोलो। मैम फर्स्ट लेने की कोशिश कर रहा था, बताई थी जो कैडुअल में कैडुअल आके से कैटल में, हां नहीं मिल रही थी। यस मैम दिक्कत हो गई थी। दिक्कत देखो सबसे पहले क्या करना, अपना जो ये जो फिंगर के जो टिप होते हैं ना उसको बिल्कुल प्रॉपरली प्लेस करना, ठीक है। आप उसको फ्लैट रखोगे तो पल्स फील नहीं होगी बिल्कुल, जैसे जो आप उसकी जो टेल को पकड़ोगे ना तो फिंगर टिप बिल्कुल बीचों बीच आनी चाहिए, मिड लाइन में आनी चाहिए, ठीक है। और तब पकड़ के फील करना बिल्कुल रूट ऑफ द टेल में, बेस ऑफ द टेल में, कोशिश करके देखना, क्योंकि अब यहाँ पे तो आप लोग हो नहीं तो बता नहीं सकते। बिल्कुल चारों जो फिंगर रहेगी आप ऐसे पकड़ना जैसे अपन हैंडपंप को चलाने के लिए पकड़ते ना, अभी हैंडपंप आप लोगों ने कहाँ देखा होगा तुम लोग बच्चों ने, ठीक है। तो उस तरीके से फिंगर बिल्कुल एक लाइन में आनी चाहिए सारी की सारी, चारों फिंगर, ठीक है, मिड लाइन ऑफ द रूट ऑफ द टेल। थोड़ी देर पकड़ के देखना तब आपको पल्स फील होगी, करके देखना है। मैम स्टडी मटेरियल तनवास यूनिवर्सिटी तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से रेफर कर सकते हैं क्या? रेफर कर लो, ठीक है, पर बहुत ज्यादा भटकने की जरूरत नहीं, अभी टाइम ऐसा है कि आप बेसिक चीजें पढ़ लो, ठीक है। घोषी किताब में सफिशिएंट दिया हुआ है, हम लोग इसलिए आप लोग को नहीं बोल रहे कि आप उतना तो पहले पढ़ लो, क्लियर होगे तब एक्स्ट्रा मटेरियल में। ज्यादा भटकोगे इधर से भी ले लो उधर से भी ले लो तो क्या होता है कि एक भी चीज याद नहीं होती, और एनाटॉमी में आपको याद करना पड़ेगा। एक चीज लो पहले उससे, क्योंकि एनाटॉमी बहुत ज्यादा चेंज तो कहीं नहीं हो जाएगी, लैंग्वेज जरूर थोड़ा उलट पुलट के लिखी होगी बट थिंग्स आर सेम। अगर आपको अगर तनुवास से करना तो फिर उसी से पूरा करो, अगर घोष से पढ़ रहे तो घोष से पढ़ो, ठीक है। हम लोग बहुत अभी बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं बिकॉज योर कोर्स इज ईयरली कोर्स, पहले सेमेस्टर सिस्टम होता था तो हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ाते थे, अब ईयरली में क्या हो गया है कि थोड़ा एक साल में पढ़ना है, जो हम लोग दो साल में पढ़ते थे अब आप लोग को एक साल में पढ़ना है, तो कंसाइज करना पड़ रहा है छोटी चीजों को, ठीक है। तो अच्छी बात है अगर अनुवाद से आप कर लो तो उसको आप जो चीज आपको नहीं समझ में आ रही है कुछ है तो वहां से ले लो, और घोष की किताब एक बेस मान के चलो, पहले पहले घोष को पढ़ो देन यू रेफर दी अदर नोट्स, तो ज्यादा मेरे ख्याल से अच्छा रहेगा कि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ओके मैम, ओके मैम, थैंक यू। एनी थिंग, प्रिपरेशन करते रहो, ठीक है। एक हफ्ते पहले अनाउंसमेंट होगा तो आप लोग क्या करोगे, इसलिए अभी से आप तैयारी करके रखो, ठीक है। एंड पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन इज वैसे ही बताया, 40% ऑब्जेक्टिव एंड 60% सब्जेक्टिव, एंड ऑब्जेक्टिव डिपेंड्स ऑन द टीचर। हो सकता है सारे जितने भी आपके 16 नंबर के जो होंगे वो पूरे के पूरे कोई, क्योंकि 40 का पेपर है, चॉइस भी दे सकते हैं, ट्रू एंड फॉल्स भी दे सकते हैं, या मिक्सिंग दे सकते हैं कुछ मल्टीपल, जैसे 6 नंबर का हो गया तो मल्टीपल दे दिए 6 नंबर का, इस तरीके से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इट डिपेंड्स ऑन द टीचर बिकॉज दीज आर द इंटरनल एग्जाम, करके रखिए कि जरूरी नहीं कि हमेशा मल्टीपल आए, तो मल्टीपल के चक्कर में तो आपको फिर मल्टीपल में आपको दिख जाएगा, बट अगर फिल इन द ब्लैंक्स होगे तो क्या करोगे, तो यू मस्ट नो द स्पेलिंग ऑफ डिफरेंट टर्मिनोलॉजी, क्योंकि आप बहुत बार स्पेलिंग गलत लिखते हो, इसलिए थोड़ा सा लिख के या याद करके उसको पढ़े आप। जानवी एनी प्रॉब्लम? नो मैम, ठीक है। और किसी को कोई प्रॉब्लम? जोएल, हाँ प्रदीप, हाँ बताओ मैम। वन वर्ड क्वेश्चन भी आएंगे ऑब्जेक्टिव में? हाँ वन वर्ड मतलब फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में आएंगे कि यस क्वेश्चन में नाम लिखने का रहेगा आंसर? हाँ हाथ से लिखना रहेगा ना आपको। अब जैसे मैं एक क्वेश्चन पूछती हूँ, ठीक है, सिकल शेप लॉन्गिट्यूडिनल फोल्ड ऑफ द ड्यूरामेटर कॉल्ड, ऐसे आ गया तो क्या करोगे डैश करके? सिकल शेप लॉन्गिट्यूडिनल फोल्ड ऑफ द ड्यूरामेटर इज कॉल्ड,
डैश टॉक सेरिब्राई। तो इस तरीके से आपको फिल इन द ब्लैंक्स आ सकते हैं, ठीक है। पेरेंट आर्टरी फॉर ब्लड सप्लाई टू द ब्रेन इज डैश कॉमन कैरोटिड आर्टरी फॉर ब्लड इमरजेंट आर्टरी आर्टरी फॉर ब्लड सप्लाई टू द फोरलिम। अभी फोरलिम पढ़ाया नहीं हालांकि, तो आप क्या लिखोगे डैश आ जाएगा एक्सिलरी आर्टरी, ठीक है। द लार्ज वेन ऑफ द नेक रीजन लार्ज सुपरफिशियल वेन ऑफ द नेक रीजन एक्सटर्नल जुगलर वेन ठीक है। जुगलर फरो इज फॉर्मड बाय डैश एंड डैश मसल्स ब्रैकियोसेफेलिकस एंड स्टर्नोसेफेलिकस। इस टाइप से फिल इन द ब्लैंक्स भी आ सकते, ठीक है। देन दिस दिस फेशियल नर्व कम्स आउट थ्रू डैश फोरामेन ऑफ द क्रेनियल कैविटी। फेशियल नर्व कम्स आउट फ्रॉम द क्रेनियल कैविटी थ्रू अ डैश फोरामेन ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस बनते हैं ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है। देन थर्ड एंड फोर्थ वेंट्रिकल्स आर कनेक्टेड बाय और कम्युनिकेटेड बाय डैश। थर्ड एंड फोर्थ वेंट्रिकल्स ऑफ ब्रेन आर कनेक्टेड बाय और कम्युनिकेटेड बाय डैश आइटर और सेरेब्रल एक्वेडक्ट रूफ ऑफ द लेटरल वेंट्रिकल इज फॉर्म बाय कॉर्पस कैलोसम। मीडियल वॉल ऑफ द लेटरल वेंट्रिकल वेंट्रिकल्स आर फॉर्म बाय मीडियल वॉल सेप्टम पेलुसिडम। हाँ गुड, सेप्टम पेलुसिडम और सेप्टम लुसिडम। तो ये इसी से घुमा फिरा के क्वेश्चंस जो है ऑब्जेक्टिव में आएंगे, ठीक है। मैंडिबुलो एल्विलार नर्व इज ए ब्रांच ऑफ मैंडिबुलो एल्विलार नर्व इज ए कंटिन्यूएशन और कह सकते हैं और ब्रांच ऑफ डैश नर्व मैंडिबुलर नर्व। हाँ मेनली वो मैक्सिलरी की ब्रांच है ना, ठीक है। तो ऑसोफेरिंजियल इज डैश टाइप ऑफ नर्व टाइप मिक्स्ड, ठीक है। देन ट्राइजेमिनल ओरिजिनेट्स फ्रॉम डैश पार्ट ऑफ द ब्रेन ट्राइजेमिनल नर्व पॉन्स, ठीक है। देन द गैंग्लियन ऑफ द ट्राइजेमिनल नर्व सेमिलुनर गैंग्लियन गुड, ठीक है। उसको सेमिलुनर भी कह सकते हैं और गैसेरियन गैंग्लियन भी कह सकते हैं, ठीक है। Then recurrent laryngeal nerve is a branch of recurrent laryngeal nerve is a हाँ बोलो vagus good, ठीक है। recurrent laryngeal is बहुत important है ये nerve, ठीक है। recurrent laryngeal nerve is a branch of vagus, ठीक है। तो इस तरीके से questions आपको objective में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। गई बिल्कुल मेरी है फिर कितने परसेंट बताने। तो दिस इज ऑल फॉर टुडे, पढ़ते रहिए आप, मंडे से फिर अब क्लास होगी आपकी, ओके। थैंक यू मैम थैंक यू मैम।